जुखाम खांसी से हैं परेशान तो इससे निपटने के लिए यहाँ जुखाम खांसी के कुछ प्राकृतिक घरेलू इलाज दिए गए हैं, जिसमें इम्यूनिटी को मजबूत रखने के लिए सही डाइट और रोज़ाना वर्कआउट करना शामिल है। साथ ही मास्क पहनने और ठंडी व खट्टी चीज़ों से परहेज करें। इसके अलावा आपके किचन में भी कई ऐसी चीज़ें मौजूद हैं जो आपको सेहतमंद रखने में मदद कर सकती हैं, जैसे हल्दी, दूध में काली मिर्च और शहद मिलाकर पीना, गर्म पानी से गरारे करना आदि आपको सर्दी और खांसी से आराम देकर इस समस्या को जल्दी दूर करते हैं। तो आइए जानें कुछ ऐसे उपायों के बारे में जो आपको सर्दी खांसी से छुटकारा दिला सकती है। तुलसी के पत्ते, तुलसी काढ़ा, तुलसी चाय, अदरक के रस में शहद, मुलेठी पानी, मुलेठी की चाय, मुलेठी काढ़ा। सर्दी खांसी और जुखाम से हैं परेशान तो ये 7 घरेलू नुस्खे आएंगे काम। अदरक और शहद खाने से आधे घंटे पहले 1 चम्मच सूखे अदरक के पाउडर को 1 चम्मच शहद के साथ दिन में 3 बार लें। छोटे बड़ों को 1/4 चम्मच ही दें। टिप नंबर 2, हल्दी, काली मिर्च और शहद। 1 चम्मच हल्दी में चुटकी भर काली मिर्च और शहद मिलाकर दिन में 2 बार लें। इसे खाना खाने के आधे घंटे बाद लें। टिप नंबर 3, गर्म हर्बल चाय। आप दिन में कई बार गर्म हर्बल चाय पी सकते हैं, जैसे तुलसी की चाय, मेथी की चाय, अदरक और पुदीने की चाय, मुलेठी की चाय। टिप नंबर 4, हल्दी और नमक के पानी में दिन में 2 से 3 बार गरारे करें। टिप नंबर 5, मुलेठी और शहद। 1 चम्मच मुलेठी में 1 चम्मच शहद मिलाकर खा लें। इसे खाना खाने के 40 मिनट बाद दिन में 2 बार खाएं। अगर आप हाई डिप्रेशन यानी हाई ब्लड प्रेशर के मरीज हैं तो मुलेठी को न खाएं, बच्चों को इसका आधा चम्मच ही दें। टिप नंबर 6, पानी में पुदीना, अजवाइन, मेथी और हल्दी डालकर उबाल लें और फिर इससे भाप लें। टिप नंबर 7, पूरा दिन गुनगुना पानी पीते रहें। लेख में उल्लिखित सलाह और सुझाव सिर्फ सामान्य सूचना के उद्देश्य के लिए है और इन्हें पेशेवर चिकित्सा सलाह के रूप में नहीं लिया जाना चाहिए। कोई भी सलाह या परेशानी हो तो हमेशा अपने डॉक्टर से सलाह लें। प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।